से हम हैं वैसे ही वो लोग भी हैं। माँ, शादी में अब ज्यादा दिन बाकी नहीं है, तो आप मुझे मेरी शादी के जोड़े का कपड़ा दिलवाने चलना, फिर मुझे वो सिलना भी है। चलना क्या, बस अगर तू इस वक्त फ्री है तो अभी चल दे, तुझे अभी ही दिलवा लाऊंगी। लगता है कि कोई ससुराल की भी रानी नहीं नौकरानी बनने वाला है। खैर मुझे क्या, मेरा जोड़ा तो ऐसा आया है कि देखने वालों की नजरें मेरे ऊपर ही रहेंगी। 2-4 आड़ी टेढ़ी सिलाई करके कोई खुद को ज्यादा हीरोइन ना समझे। तानी ऐसे ही पूजा को चढ़ाते हुए चली गई। पूजा ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और वो अपनी माँ के साथ अपना शादी का जोड़ा सिलने को कपड़ा लेने बाजार आ गई। माँ, बताना इनमें से कौन सा अच्छा है। ये नेट पर वर्क है और ये वाला है जॉर्जेट पर। मुझे वैसे ये सुर्ख कलर की नेट अच्छी लग रही है। हाँ, मुझे भी यही ज्यादा अच्छा लग रहा है। दुल्हन का तो रंग ही सुर्ख होता है, बस यही नेट ही ले ले। धारा की पसंद से पूजा ने कपड़ा ले लिया। बस फिर क्या था, 3,000 रुपए में कपड़ा और सारा जरूरत का सामान लेकर पूजा घर आ गई और उसने अपनी शादी के लिए घर में ही गरारे का सूट सिला। देखते ही देखते दोनों बहनों की शादी का दिन आया और पूजा और तानी दोनों ही अपनी माँ के आंगन से विदा हो गई। किस्मत से तानी को तो एक अमीर ससुराल मिला था, लेकिन पूजा का पति तानी के पति का ड्राइवर था, जिसकी वजह से पूजा भी तानी के बड़े घर में नौकरों के लिए बनाए हुए सर्वेंट हाउस में आई। और सच सच में दीदी हमारे ड्राइवर की पत्नी बनी है। हाय मेरी बेचारी बड़ी बहना, शुरू से सस्ती ही रही है। ससुराल भी मेरे ड्राइवर का मिला। एक ही घर में अब एक बहन तो रानी बनकर रहेगी और दूसरी नौकरानी। एक तरफ अपने कमरे में तानी पूजा के बारे में ऐसे सोच रही थी, तो वहीं पूजा। आपके मालिक ही पूजा के पति हैं। मैं अपनी बहन के लिए बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। बस भगवान उसे हमेशा खुश रखे। दोनों ही बहनों की सोच में जमीन आसमान का अंतर था। ऐसे ही ससुराल में उनका एक दिन खत्म हुआ और आज दोनों बहनों की पहली रसोई की रस्म थी। देखो बेटा तानी, ये है मेरी बड़ी हवेली का बड़ा किचन। इसमें तुम्हें सब कुछ मिलेगा, बस शर्त ये है कि तुमसे इसे इस्तेमाल करना आना चाहिए। मैं तुझे बता चुकी हूँ बहू कि मेरे घर में सभी क्या खाते हैं, तो तू उसी हिसाब से मीठे में फ्रूट क्रीम और खाने में छोले भटूरे बना लेना। जी माँ जी, जरूर मैं बना लूंगी।